अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TBN न्यूज़ में आप सभी का खैर मकदम है। आइए देखते हैं आज की अहम खबर। दोनों शहरों हैदराबाद और सिकंदराबाद के अलावा रियासत के बेशतर अजला में सुबह से ही हल्की और तेज़ बारिशों का सिलसिला जारी है। बेशतर अजला में मौसलाधार बारिश के सबब फसलों को भारी नुकसान की इत्तला मिली। महबूब नगर में मौसलाधार बारिश के दौरान बिजली गिरने के नतीजे में 2 अफराद की मौत की इत्तला की तौसीक हुई है। शहर में सुबह से ही मतला अबर आलूद रहा, जबकि दोपहर के साथ ही दोनों शहरों के तमाम इलाकों में बारिश का सिलसिला शुरू हो गया, जिसके नतीजे में कई अहम सड़कों पर ट्रैफिक जाम के मसाइल के अलावा सड़कों पर पानी जमा हो गया। महकमे मौसमियात की पेश क़यासी के मुताबिक आइंदा 5 यौम के दौरान तमाम अजला में हल्की और तेज़ बारिश होगी, जबकि शहर में आइंदा 48 घंटों के दौरान मौसलाधार बारिश का इम्कान है। महकमे मौसमियात ने वाज़ेह किया कि मानसून की आमद में कोई ताख़ीर नहीं होगी, बल्कि रियासत में मानसून की क़ब्ल अज़ वक्त आमद यकीनी है। शहर की अहम सड़कों पर पानी जमा होने के सबब कई घंटों तक ट्रैफिक जाम के मसाइल का सामना करना पड़ा, जबकि GHMC के इमरजेंसी अमले को बारिश के पानी की निकासी के इक़दामात में मसरूफ़ देखा गया। शहर के मुख्तलिफ इलाके बंजारा हिल्स, जुबली हिल्स, यूसुफगुड़ा, राजेंद्र नगर, बंटलागुड़ा, चंद्रायन गुट्टा, फलकनुमा, बहादुरपुरा, सरवर नगर, किशनबाग, किला गोलकुंडा, टोली चौकी, मासब टैंक, मेहंदीपट्टनम, अत्तापुर, एबिट्स, नामपल्ली, कुकटपल्ली, बालानगर, सिकंदराबाद, कोठी के अलावा दीगर इलाकों में बारिश रिकॉर्ड की गई। मलकपेट और चादरघाट इलाके में बर्जिस के नीचे पानी जमा होने से न सिर्फ ट्रैफिक घंटों तक जाम रही, बल्कि कारें आदि डूब गई। బైక్ అరే బైక్ ఇరుకుంది కదా అది కదులుతుందా కదులుతుందా లోపలికి ఎట్లా క్రాస్ ఇట్లా క్రాస్ పోతే మొత్తం ఇంటికి పోతుంది నీళ్ళు పోదు పోదు కారు పోదు క్రాస్ పెడితే నీళ్ళు అటు పోతుంది అడ్డం వస్తే నీళ్ళు అయితే ఎక్కడ పోతుంది